ये देखो। चलो इस गाने पर डांस के नाम पर सब कुछ हिलाना हो गया हो तो नेक्स्ट गाने पर हिलाओ। I mean नेक्स्ट गाने पर वीडियो बनाओ। अरे फिर से वही गाना। अरे ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। अबे उबले हुए अंडे से उतारी हुई छिलके जैसी शक्ल वाली, बस कर। अब इस गाने को माफ भी कर दे। नीचे लिंक पर क्लिक करके पूरी वीडियो देख।